दोस्तों नमस्कार, मैं कैलाश चंद और मैं आया हूँ यहाँ पे। एक हमारी भांजी की लड़की है, उसको कुछ दिक्कत थी और काफ़ी परेशान थी। तो ये दीवा सिगरेट मैंने चलाया होली के दिन से और काफ़ी इसको आराम है। और हम इनके मुख से ही सुने कि क्या। मेरा नाम स्वाति गौतम है। मैं सिकवलिया पोस्ट गंभीरपुर जिला आजमगढ़ से हूँ। मुझे सांस लेने में दिक्कत होती थी, चल नहीं पाती थी, चक्कर आता था, बेहोश हो जाती थी। आजमगढ़ से दवा चली, फिर वहाँ से मतलब ठीक नहीं हुई। फिर उसके बाद मैंने यह खाना शुरू किया, जिसकी वजह से मतलब अभी मैं बेहतर महसूस कर रही हूँ और अभी तक मैं ठीक हूँ।